हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, मैं आपके लिए लेके आया हूँ बेहतरीन शायरी। अगर शायरी का एक भी लाइन पसंद आए ना तो लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। किसी के दिल पे क्या गुजरती है वो अनजान क्या जाने, किसी के दिल पे क्या गुजरती है वो अनजान क्या जाने, प्यार किसको कहते हैं वो नादान क्या जाने, प्यार किसको कहते हैं वो नादान क्या जाने। हवा के साथ उठा ले गया घर का परिंदा, हवा के साथ उठा ले गया घर का परिंदा, कैसे बना था ये घोंसला वो तूफान क्या जाने, कैसे बना था ये घोंसला वो तूफान क्या जाने।